सत श्री अकाल दोस्तों, स्वागत है तुहाडा देसी सेंस दे विच। देसी सेंस की अज इस वीडियो में असीं देखांगे किवें एक बहुत ही पुराने चरखे नूं रिस्टोर किया जा रहा है। ये जो चरखा है ये बहुत ही ज़्यादा पुराना है और इस समय देखा जाए तो इसकी जो हालत है बहुत ही ज़्यादा खस्ता है। ये लगभग 30 साल तो इस तरह ही स्टोर दे विच पिया सी। इसनूं रीस्टोर करन तो पहला मैं इसनूं पूरी तरह खोल लिया है और इस तो बाद विच इसकी रीस्टोर किया जाएगा, इसनूं साफ़ किया जाएगा, जो इस वीडियो के अगले भाग में तुसीं देखोगे। दोस्तों इस चरखे की जो कमर्शियल वैल्यू है वो तो मैनूं पता नहीं, पर इसकी जो इमोशनल वैल्यू है वो मेरे वास्ते बहुत ही ज़्यादा है। चलो अब देखते हैं कि किवें इस चरखे नूं रीस्टोर किया जाता है। बने रहो वीडियो के अंत तक और चैनल नूं सबसक्राइब जरूर करना। तो ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪਈਆਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹ ਇੱਕ ਪੁਰਾਣੇ ਚਰਖੇ ਦੇ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਪਾਰਟ ਨੇ। तो देखते हैं कि किहड़े पार्ट इत्थे हैगे ने अपने कोल। जिहड़ा वड्डा पार्ट सब तो नज़र आ रहा आपां नूं ये चरखे का बेस है, जिन्हों आधार कह सकते हैं। ये दो इसके दो पिछे आपां नूं छेद नज़र आ रहे हैं और ये जो पासा है अगे वाला है जिसते आपां नूं 3 छेद नज़र आ रहे हैं। इस तो अलावा ये जो चीज़ है ये चरखे की तुरी है जिसके दुआले जो चक्रे हैं चरखे के घूमते हैं। तुहानूं दिखाउने हैं चक्रे किहड़े हुंदे आ। ये जो है ये हत्थी है। ये इन्हां नूं दोस्तों जो है 3 इन्हां नूं मुन्नियां कहा जाता है, जो चरखे के अगले हिस्से ते लगियां होंदियां हन। ये जो 2 वड्डे हिस्से हैं एक थमलियां की तरह खड़े होंदे ने पिछले पासे, जिहदे उत्ते चक्रा लगाया जाता, इन्हां नूं मुन्ने कहा जाता है। जो चरखे का हिस्सा आपां नूं सब तो वध नज़र आउंदा है जां कह लो कि उसकी एक विलक्षणता नूं शो करता है, वो ये 2 चक्रे हैं। ये दोनों पासे लगे होंदे हैं और इन्हां नूं आपस दे विच मुन्नियां दे उत्ते फिट किया जाता है तुरी दे नाल। तो दोस्तों हुण आपां इहनूं शुरू करांगे रिस्टोरेशन इसकी, और सब तो पहला इसकी सफाई की जाएगी, उस तो बाद अगली प्रक्रिया शुरू होएगी। जिवें कि तुसीं देख सकते हो कि हजे जो पुरानी लकड़ है इसके उत्ते काफ़ी सारा जो है वो पेंट है और इस एरिए दे विच जो है क्योंकि इस दे विच कोई वॉल वायरिंग नहीं हुंदा, इस करके सीधी है लकड़ इस छेद दे विच चलदी है। तो उसनूं रैला रखण वास्ते इस दे विच कई बार जो है वो सरों का तेल पा दिता जाता है। तो ये जो तुहानूं निशान सारे इत्थे नज़र आ रहे हैं ये मुन्नियां दे उत्ते जां फिर मुन्नियां दे उत्ते देखो किद्दां जो तेल है, तेल करके मैल जमी हुई है। तो पहला काम है कि इसनूं साफ़ किया जाएगा। दोस्तों ये जो चक्रे हैं जिन्हां पुड़े भी कहा जाता है, इन्हां दे उत्ते पित्तल दीयां जो ये वॉशल लगियां होईयां ना, इन्हां नूं उतार के इस तो उत्ते भी ग्राइंडर मरिया जाएगा तो इसनूं साफ़ किया जाएगा। दोस्तों ये चरखा लगभग जो है 85 साल पुराना है। तो तुसीं देख सकते हो जो हत्थी है वो इत्थों घस चुकी है और ये पहला इस तरह की ही दोनों तरफ जिस तरह गोला ही देख सकते हैं, लेकिन घसन का कारण है क्योंकि इत्थे उंगली में रख के जो चरखे में घुमाया जाता है। तो तुसीं देख सकते हो कि कितना चरखा जो है वो इस्तेमाल किया गया कि उंगली रखने के नाल जो लकड़ है वो किन्नी घस के अंदर धस चुकी है। तो इस तो सानूं ये पता चलता है कि ये चरखे नूं बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल किया गया है, लेकिन फिर भी अगर देखा जाए तो अज की तारीख में भी लगभग 85 साल बाद भी इसकी जो मजबूती है वो बहुत ज़्यादा है। तो ये जो पूरा का पूरा चरखा है टाली लकड़ का बनया है। अगर तुम ध्यान ना देखो तो ग्राइंडर मारन तो बाद जो नैचुरल जो रेशे होंगे लकड़ के वो किस तरह उभर के सामने आ चुके हैं। तो जो अगला प्रोसैस है उसके इसनूं फाइनली जो है पेंट नहीं किया जाएगा। इसनूं रिस्टोर करने में जो मदद कर रहे हैं मेरे मित्र ने जस्सी जी।
से सीलन और लगाने तो बाद जो टचवुड लगाया गया है किस तरह जो है वो शाइनिंग आ चुकी है और ये शाइनिंग इस तरह बरकरार रहेगी। इस दे नाल जो लकड़ है उसकी जो उम्र है वो भी बहुत बढ़ जाएगी। इस तो इसनों जो किसी तरह कीड़ा है उस तो भी बचा रहेगा। ਕਾਰ ਲੈ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਵਿੱਚ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਹੋਰ ਬਾਕੀ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਦੂਜੇ ਪਾਰਟ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਇਆ ਜਾਏਗਾ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰੋ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਔਰ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ और जो बेल आइकॉन है उसनों प्रेस करना ना भुलना ताकि इसका जो दूजा पार्ट अपलोड होवे तुहानूं सब तो पहला पता चल जाए। इस वीडियो नूं देखण वास्ते तुहाडा बहुत बहुत धन्नवाद।